हेलो दोस्तों, गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया। तो आज सुबह आरती करने के बाद हमें एक पार्सल रिसीव हुआ, तो हमने सोचा चलो इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। ओ, इसके अंदर से दो दो पार्सल निकले हैं। चलो कोई बात नहीं, पहले ये एक अनबॉक्स कर लेते हैं, इसमें देखते हैं क्या है। तो चलो इसको खोलते हैं। और ये हमने मंगाया था, वो स्टोरेज बॉक्स होता है ना, जिसमें कपड़े मोड़ के रखते हैं या चादर वद्दर अपन मोड़ के रख लेते हैं। तो देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी आई है। एक चेन खोल के देखी, इसके अंदर छोटा सा ही क्या मिला है, इसमें शायद मोबाइल रख लेंगे अपना, कोई बात नहीं। और ये इसकी देखते हैं कितना लेंथ का है। बाकी क्वालिटी वाइज तो अच्छा निकला है, कहीं से कटा पिटा नहीं है, अच्छा है। तो ये अच्छा ही है, पानी में पानी भी नहीं जाएगा इसके अंदर। तो चलो दूसरा देखते हैं। दूसरे के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक मिलते